दोस्तों मैं आज आपको एक जो अपना CGL या CHSL के लिए किसी भी एग्ज़ाम के लिए जो इंग्लिश की टाइपिंग होती है उसके लिए एक ऐसा एप्लीकेशन बता रहा हूँ कि बिल्कुल एग्ज़ाम के इंटरफेस में देगा। देखना आप, इसका नाम है ये है ऑनलाइन टाइपिंग बाबा। और मैं ऐसे ही बना रहा हूँ, कोई मतलब स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। और इसमें मैंने खुद दे के देखा तो पता चला इसमें बहुत अच्छा रेस्पॉन्स है इसका। जैसे यहाँ पे हम लोग आएंगे तो यहाँ से हम टाइम ड्यूरेशन, जैसे हमारे एग्ज़ाम 15 मिनट का होता है तो हम यहाँ से 15 मिनट सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से कोई भी रैंडम वर्ड से भी कर सकते हो, या कोई भी एक पैराग्राफ हमने कर लिया, या अपलोड टेक्स्ट जो तुम करना चाहते हो, जिस एग्ज़ाम का कोई डाउनलोड कर लो और यहाँ पर उसको अपलोड कर सकते हो। यहाँ से वर्ड लिमिट सेट कर सकते हो। देन उसके बाद बैक स्पेस को डिसेबल कर दो या इनेबल रहने दो। हाईलाइट और ऑटो स्क्रॉल को डिसेबल कर दो, क्योंकि SSC में बैक स्पेस इनेबल होता है। फिर यहाँ से स्टार्ट इन एग्ज़ाम मोड, हम यहाँ से स्टार्ट इन एग्ज़ाम मोड में कर देंगे। देन